एसीडी का प्लेन बन चुका है घोस्ट प्लेन। पता नहीं इसमें रात को अजीब अजीब सी चीजें हो रही हैं। यार भाई ये क्या न्यूज़ सुन ली भाई, आज रात की तो मेरी फ्लाइट है भाई अभी की यार। पर कोई बात नहीं यार, मुझे तो जाना पड़ेगा, काफी इंपॉर्टेंट है। पर आप जगह ध्यान से शॉर्ट को लाइक करके अभी के चैनल को भाई सब्सक्राइब कर दो। हाँ भाई जल्दी से लाइक सब्सक्राइब कर दो। तो मैं आज कहूँ एयरपोर्ट पर है ना, आज मेरी फ्लाइट है इसी वाले बिग एरोप्लेन से। पर यहाँ पर कोई नजर क्यों नहीं आ रहा यार। चलो आगे चलता हूँ। अरे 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 भाई साहब तुम एक संग कहाँ से